करवा सच बोलूं, मेहनत तो गलियों में एक मजदूर भी दिन भर करता है, पर अमीर वो नहीं बनता, क्योंकि बात सिर्फ हार्डवर्क की नहीं, एक सही डायरेक्शन की होती है। हे, इट्स कृष्णा हियर। मैं 18 साल का हूँ। बहुत लोग मुझसे पूछते हैं कि भाई तू दिन भर अपने स्मार्टफोन पर करता क्या है। लोगों को लगता है मैं सिर्फ टाइम पास कर रहा हूँ, पर असल में मैं वो स्मार्ट सिस्टम बिल्ड कर रहा हूँ जो सोते वक्त भी काम करता है। देखो, गधा भी दिन भर मेहनत करता है, पर उसे जंगल का राजा नहीं कहा जाता। डिजिटल मार्केटिंग का असली जादू यही है, कम मेहनत में सही जगह अपना दिमाग लगाना। हार्डवर्क आपको थका सकता है, लेकिन स्मार्ट वर्क आपको आज़ादी दे सकता है। अगर आप भी उस पुराने ढर्रे से बाहर निकलकर मेरे साथ स्मार्ट तरीके से ग्रो करना चाहते हो और अपनी लाइफ को एक नई डायरेक्शन देना चाहते हो, तो कमेंट में टाइप करो स्मार्ट। मैं तुम्हें वो रोड मैप भेजूंगा जो आपकी मेहनत को असली रिजल्ट्स में बदल देगा। चलो साथ ग्रो करते हैं।